वैकेंसी ठीक है निकला हुआ है। ये देवघर डिस्ट्रिक्ट से है और देख सकते हैं कि उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी का कार्यालय देवघर से निकला हुआ है और ये उनके लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है जो टाइपिंग सीखे हुए हैं, ठीक है, टाइपिंग जिनको आता है। इसमें देखिए तो क्या है, कह रहा है अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति, निम्न वर्गीय लिपिक का प्रथम अर्धवार्षिक विभागीय हिंदी कंप्यूटर टंकन जांच परीक्षा 2026 का आयोजन के संबंध में। तो आप देख सकते हैं, ठीक है, इसको पूरा डिटेल जो है आप ठीक है देखिए और ये सारा जो है। अब इसके लिए क्या करना होगा आपको, यहाँ पे ये फॉर्म को जो है फिल करना होगा और आपको भेजना होगा। कह रहा है उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी का कार्यालय देवघर, ठीक है। इसमें आपका जो है ये रोल नंबर तो कार्यालय से भरा जाएगा, इसको छोड़ दीजिएगा। और एक इसमें जो है आप अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो चिपकाइएगा। आवेदक का नाम, यहाँ अपना जो है नाम लिखिएगा, ठीक है, साफ मतलब साफ अक्षरों में। पद नाम, ठीक है, पद नाम में जो है वही जो है जो आप टाइपिंग है तो हिंदी कंप्यूटर टंकन लिखिएगा। उसके बाद जो है फिर यहाँ पे आपका ये जो है जीपीएफ या सीपीएफ, ठीक है, ये नंबर लिखिएगा। कार्यालय का नाम, नियुक्त के समय, शैक्षणिक योग्यता, सेवा में योगदान की तिथि, पूर्व में परीक्षा में भाग लेने की स्थिति, ये सारा जो है आपको, ठीक है, मोबाइल नंबर, आवेदन की तिथि, ठीक है। उसके बाद कार्यालय प्रधान का हस्ताक्षर, आवेदक का हस्ताक्षर, ये सारा चीज़ जो है इस प्रकार से सारा जो है फिल करके, ठीक है, और आपको भेजना है, ठीक है। कहाँ भेजना है तो यही है उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी का कार्यालय देवघर, ठीक है, जिला स्थापना शाखा, यहाँ आपको भेजना है।